ਤੇਰੀ ਆਸ ਤੇ ਚੁੱਕਿਆ ਕਦਮ ਪਹਿਲਾ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮਾ ਸਾਰੀਆਂ ਨੇ ਤੇਰੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾਈ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਕਰਕੇ ਬਿਨਾ ਪਰਾਂ ਤੋਂ ਮਾਰੀਆਂ ਉਡਾਰੀਆਂ ਨੇ ਦੁੱਧਾਂ ਬਾਜ ਨਹੀਂ ਪੱਕਦੀ ਖੀਰ ਮਿੱਤਰੋ ਅਸਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਕੰਡ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਹਾਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਹਾਰੀਆਂ ਨੇ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਮੇਰੇ ਸੱਜਣੋ ਮਿੱਤਰੋ ਬੇਲੀਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਰ ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਵਜ਼ੀਰ ਅਲੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਜੇ ਨਫਾ ਟੀ ਵੀ ਐਚ ਡੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਬਿਊਟੀਫੁੱਲ ਡੋਗ ਵਿਖਾਉਣੇ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਮੁਕੰਮਲ ਵੇਖਣਾ ਇਨਫਾਰਮੇਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਤਾਂ ਸਕਿੱਪ ਨਾ ਕਰਨਾ ਆਓ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈਏ ਬਿਊਟੀਫੁੱਲ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਡੋਗ ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਦਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜਨਾਬ ਮੁਹਤਰਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਜੀ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੜੇ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੀਮਤੀ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਜਨਾਬ ਅਸਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਤਨਾ ਸਫ਼ਰ ਮਾਰਿਆ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਸ਼ਮੀਰੀ 'ਚ ਆਏ ਹੋ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਤਾਂ ਇਸ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਸਮਝ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਬੜਾ ਸਫ਼ਰ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਸ਼ੌਂਕ ਸ਼ਿਕਾਰ ਨੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਤਨੀ ਦੂਰੋਂ ਸਫ਼ਰ ਮਾਰਨੇ ਹੋ ਔਰ ਹਰ ਸ਼ਿਕਾਰੀਆ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੇ ਪਏ ਹੋ ਕਿਆ ਬਾਤ ਨੰਬਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਪੂਰਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਨੰਬਰਦਾਰ ਚੌਧਰੀ ਅੱਲਾ ਦਿੱਤਾ ਨੰਬਰਦਾਰ ਨਾਮ ਵਾਲਾ ਜੀ ਚੌਧਰੀ ਅੱਲਾ ਦਿੱਤਾ ਨੰਬਰਦਾਰ ਜੀ ਜੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੇ ਨੰਬਰਦਾਰ ਵੀ ਜੇ ਮਾਸ਼ਾ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਇਹ ਤਾਂ ਦਾਦਾ ਹੋਰੀ ਸੇ ਪਰ ਅਸਾਂ ਵੀ ਚੱਲੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਸ ਨਾਈ ਨਾਲੀ ਜੀ ਤੇ ਪਿੰਡ ਪੁਠਰੀ ਆ ਜੀ ਡਡਿਆਲ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਆਜ਼ਾਦ ਨੰਬਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ ਹੋ ਗਈ ਉਮਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਮੈਂ ਤਾਂ 55 ਬਣਾਈ ਸੀ ਐਤ ਕੀ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ 54 ਹੈ 54 ਸਾਲ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਸ਼ਿਕਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਅਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸ਼ੌਕ ਸ਼ਿਕਾਰ ਤਾਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਹੈ ਜੀ ਅਸਾਂ ਬਸ 11 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਆ ਚਾਚਾ ਵਾਲਦ ਹੋਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਪੂਲੀ ਕੁੱਤਾ ਘਰ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਜੀ ਅਤੇ ਮੈਚਾਂ 'ਚ ਵੀ ਜਾਣੇ ਸੀ ਖੰਨੇ ਸੀ ਨਾਲ ਹੀ ਉੱਥੋਂ ਉਸ ਵਕਤ ਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਸ਼ਿਕਾਰ ਪਿਆਰੀ ਦੱਸਾਂ 11 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ 22 ਸਾਲ 23 ਸਾਲ ਉਮਰ ਸੀ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਚ ਕੀਤਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਮੈਚ ਵੀ ਜਿੱਤਿਆ ਸੀ ਮਦੇ ਮੁਖਾਲਫਤ ਸਾਡੇ ਮੁਖਾਲਫ ਸੀ ਮੁਸਲਾ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਬੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਰਿਆਜ਼ ਖਾਨ ਹੋਰ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਮੈਚਾਂ 'ਚ ਸਾਡੇ ਮੁਖਾਲਫ ਹੋ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਹਿਨ ਬੰਦੇ ਉਹ ਸੀ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਅਸਾਂ ਜੁੱਤੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਤੀ ਕੁੱਤਾ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਮੈਚ ਜੁੱਤ ਗਿਆ ਸੀ ਉਹ ਚੋਟੀ ਪਰ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਸੀ ਉਸਦਾ ਨਾਂ ਕਾਲਾ ਕੁੱਤਾ ਸੀ ਹਾਂ ਨਾ ਉਸਨੂੰ ਬੜਾ ਰੌਲਾ ਹੋ ਰਹਿਣੀ ਸੀ ਸਾਰੇ ਕੀ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਉਸਨੇ ਨਾ ਨਹੀਂ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਸ਼ਤਾਣੀ ਹੋਈ ਸੀ ਤੇ ਮੈਚ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅੱਛਾ ਕੀ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਇਹ ਪੈਂਥਰ ਗਰੁੱਪ ਨਾਂ ਜੀ ਪੈਂਥਰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪਾਕ ਪੈਂਥਰ ਗਰੁੱਪ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪਾਕ ਪੈਂਥਰ ਗਰੁੱਪ ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ ਮੇਰੇ ਸੱਜਣੋ ਮਿੱਤਰੋ ਜਨਾਬ ਆਵਾਜ਼ ਸਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਏ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਨੇ ਅਤੇ ਸਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਸੰਦੀਦਾ ਕੁੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜੀ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਆਏ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕੁੱਤੇ ਜੀ ਪਸੰਦ ਆਏ ਹੈਪੀ ਕੁੱਤਾ ਚੰਗਾ ਭੀੜਿਆ ਰਾਜਵੀਰ ਅਸ਼ਰਫ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਾਜਾ ਉਹਦੇ ਵਾਲਾ ਕਾਲਾ ਕੁੱਤਾ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕੁੱਤਾ ਸੀ ਜੀ ਬਹੁਤ ਔਰ ਉਹ ਬਹੁਤ ਅਜੀਬ ਲੜਾਈ ਸੀ ਉਸ ਕੁੱਤੇ ਨੇ ਅਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਬਗੇੜੇ ਨਾ ਕੁੱਤਾ ਚੰਗਾ ਸੀ ਕਾਲਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁੱਤੇ ਚਾਰ ਲੜੇ ਬਾਬਾ ਦੀਵਾਨ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਨੇ ਚੰਗਾ ਅੱਛਾ ਲੜਿਆ ਔਰ ਇੱਕ ਛੋਟੀਆਂ ਕੁੱਤੀਆਂ 'ਚੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਲੈਵਲ 'ਚ ਕੁੱਤਾ ਲੜੀ ਗਿਆ ਬਾਬਾ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਵਾਲਾ ਕੌਡੂ ਹਾਂ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਫਜ਼ਾਬਾਦੀਆ ਲੜਿਆ ਮਾਨੂ ਦੇ ਸਿਆਲ ਵਾਲਾ ਉਹ ਸੀਟਾ ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੁੱਤਾ ਸੀ ਹੋਰ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾਫੀ ਕੁੱਤੇ ਅੱਛੇ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਰਹਿਣ 'ਚ ਨਹੀਂ ਵੀ ਰਹਿਣੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਛੋਟਾ ਕੁੱਤਾ ਬੈਂਟਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੜਿਆ ਬੰਟਾ ਕੁੱਤਾ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਠੀਆਂ ਵਾਲਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੜਿਆ ਉਹ ਵੀ ਸੁਬਾ ਮਲੰਗਾ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੜਿਆ ਰਿਆਜ਼ ਰਾਜ ਵਾਲਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੜਿਆ ਸਾਡੇ ਮੈਚ 'ਚ ਲੜਿਆ ਚਕਵਾਲ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਕੋਬਰੇ ਕੁੱਤੇ ਨਾਲ ਲੜਿਆ ਬੜੇ ਲੰਮੇ ਲੜੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਏ ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੁੱਤਾ ਸੀ ਕਮਾਂਡੋ ਕੁੱਤਾ ਅੱਛਾ ਸੀ ਆਸਿਫ ਚੌਧਰ ਵਾਲਾ ਕਾਲਾ ਜਿਹੜੇ ਦੌੜਨੀ ਸੀ ਕੁੱਤੇ ਅਨਾਰ ਕੁੱਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋੜਨੀ ਸੀ ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਕੁੱਤਾ ਜੋ ਵੀ 4 ਦਿਨ ਚੰਗਾ ਲੱਗਿਆ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਕੁੱਤਾ ਜੋ
कश्मीर च अपने अपने टाइम नाल काफ़ी कुत्ते मशहूर हुए। जिसले साड़ा मैच सी तो उस वेल्लै साढ़े लग कुत्ता बड़ा केतु जिहड़ा बहुत मशहूर सी, उसकी खान साहब भी तकने गया है इस ग्राउंड की सबूत है। वह भी 34-35 इंच थी उस टाइम, खान और कोई जो भी कुत्ता बहुत बड़ा सी, वो तकरीबन साढ़े इस कुत्ते ने बराबर सी। तो यह मशहूर रहा अपने टाइम। उस बाद इस आजाद कश्मीर साढ़े मुखालिफ भी सी, चलो अच्छा कुत्ता मशहूर रहा बनता धमाका चौधरी बशारत वाला, साढ़े को दो त्रै मैच वो कुत्ता जितया, वह काफ़ी मशहूर रहा चौधरी बशारत ने। उस बाद कुत्ता चौधरी दिलवाद वाला सी किले वाला, जेल अलाकू पीना सी जिस मैच ही पहले मैच ही पीलिया हैप्पी तो अलाकू, उस मैच उस गांधी वाला कुत्ता मारिया सी उसै मैच जी, वो कुत्ता लड़िया सी किला दीदार सिंह तू कालिया खला, किला दीदार सिंह का कुत्ता सी तो वो गांधी वाले कुत्ते मारिया सी मशहूर कुत्ते। उस बाद इन्हें लै आता सी चित्रों चौधरी दिलवाद, इन्हें दो मैच लड़ाया बहुत खूबसूरत और बड़ा कुत्ता सी, वो मशहूर रहा अपने टाइम। उस बाद गार कट्टे को कुत्ते एक दो मशहूर रहे, बिचकल कुत्ता सी अपने दो त्रै मैच वो जितया मशहूर रहा कुत्ता। इस तू पहले दौर इकलौतियां जो शवीक से चारा फौत हो गया उसमें कुत्ता बड़ा मशहूर रहा। उस बाद और काफ़ी कुत्ते भी आए जेडे, मतलब इन लखिया आया ये पूरी रौनक मैच पूरे पंजाब पाकिस्तान में है, आजाद कश्मीर रियाज को कुत्ता सी, वो चार मैच विनर सी पोपी पोपी सुबह डब्बा कुत्ता सी 33-34 कुत्ता सी, वो बड़ा मशहूर रहा वो भी अपने टाइम में दो साल उसने बड़ी रौनक लाई रखी थी, मेले बड़े कीते उस मैच। साढ़ा फिर नवाबी वाला आ गया टाइगर बंटा आई, इन्हें भी चंगे कुत्ते मारे मुखालिफ ने, गांधी वाला कुत्ता मकसूद गांधी वाला कुत्ता बहुत अच्छा कुत्ता सी, जरा इन्ना फारूक आता सी बहुत बड़ा मैच बनता से, दौने कुत्ता इन्होंने चंगा सी मुड़ी बंटे नाल को लिया। इस तरह और भी कुत्ते काफ़ी अपने अपने टाइम अछने रहे, वो एक मैच जुती गए दुआ हारी गए, ये कुत्ते जो काफ़ी इस इलाके खलते और ये अनबीटनी तकरीबन गए, कट्टे वाला बिचकल कुत्ता भी अनबीटनी गया। अच्छा सर तुम पाकिस्तान के बल्कि पूरी दुनिया ही लोग जानते हैं बहुत बड़े शिकारी ने, शौक क्या कुत्ते इतना लाके ने तकी तकी था, वैसे पंजाब ने शिकारी पूछ लो कि अच्छे शिकारी पूरी दुनिया, हाँ पूरे शिकारी सारे चंगे ने जी, जेडे सोच बूझ रखने और जाति शौक रखने के मैच हो, शिकारी अच्छे सन, रियाज खान बाला डॉक्टर खालसी हो गया, राजवेद से जयाउला है, राजवेद का मुंडा मिठू है, इस वे यंग शिकारियों में जो मैं समझा कि बहुत अच्छा शिकारी है, बिल्कुल बहुत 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 अच्छा शिकारी है, यंग बंदा होने के बावजूद सोने तबन मिजाज का मैच कराने और बर्दाश्त करना पड़ा। उस बाद आई जाने चंगे और भी मतलब अख्तर रांधू सी चला फौत हो गया, मियाँ जमान पति हो सन चंगे शिकारी से हौसले आने से हार बर्दाश्त करने से थे बोतले जो भी बोतले भी चंगे चंगे सारे मैच उत्थे ही होए बड़े खान साहब ने जो मैच बड़े मैच हुए उन्हें थे बोतले ही हो अच्छे शिकारी से खान साहब के अच्छे शिकारी जी, उन्होंने बाकायदा बड़ा ना था गेमी च बड़ा ना उन्हें बनाया जी गेमी च, मैं तो शुरू शुरू से मैंने बड़े मैच तक पंजाब से मतलब है अच्छा ना एक बनाया नहीं, अजा भी शिकारियों की बड़ी ख्वाहिश है कि खान साहब दी वापस अच्छन पोए कुत्ता ना लड़ा कम अज कम मैच तो तक ना ग्राउंड ही अच्छन, ये बड़ी शौक ही शिकारियों की, और कई मैं तकना फेसबुक पर कोशिश करने खान साहब पर वापस आनी है, वो मैच नहीं रौनक ही होनी जी बाकी और क्या हूँ मैच वो नहीं रे मतलब अजकल हूँ तक सारी अल्लाह मेहरबानी करे इन मीडिया आलिया पर तुम भी सुनने उसको जितने बंदे की लपने जेबै चू रुपये कड़ी टेब टैब रखी दाने जुए पर फौड़ी दिने सालें के इस मैच की कोई जुआ नहीं, हूँ अस इंग्लैंड टू वे जुआ खेलना हो उतें भी कसीनो 24 घंटे खुले हुए, हूँ इतना क्रिकेट टीवी पर खेलने पे अगर असा घर बैठे जुआ लाई क्या तो इसने कौन मने करी सकना, इस तरह जुए खेलने वास्तव होर जगह बड़िया होनी जुआ होना कोई
छपी चुकी है तो ये जो 10-20 हज़ार बंदे कोई जुआ नहीं खेलना तो मीडिया जीनी रहा तो रिकॉर्ड साढ़े पिछले लाई रखनी कुत्तिया ने तो जुआ करी गए तो गड्डिया भी जुए च पौड़ी गई गड्डिया कराई दी लोगों खड़िया भी होनी चाहे वह पौड़ी तकड़े गड्डिया जुए पर पौड़ी अल्लाह तला इन्हें कोई दाई दे सच सच बोलने दाई दे इन्हें जिद कर पुलिस सच ना बोल सी ये मुल्क कामयाब होना ही दो चीजा सच ना ना बोलन पुलिस तो मीडिया मुल्क नहीं कामयाब हो सकता दसो जी कुत्ता बुढ़ी कुत्ता उसी छोटे कुत्ते नहीं पीना राखी करने के कुत्ते ना वो कुत्ता नहीं मेरे को बुढ़ी कुत्ता सी तो मैं वो दबाना सा इस तरीके नाल कि मैं करूँ उसका कुंडा पट्टी आपू मोटरसाइकिल से बहना सा मैं पूरा इलाका फिरी खेल बाजार में चाह पीनी कुत्ता मोटरसाइकिल को बहना से उत्थे बाजार लुगड़ कुत्ते भी फिरे रहने से उसकी मजाल नहीं कि वो लुगड़ कुत्ते जाए पी जाए शिकारी कुत्ते निकले से शिकारियों ने मी आला मारने से बचाया सानू मैं ये तुसा को नहीं जाना लेकिन वो अपनी नस्ल ने कुत्ते नाल पीना सी जेड़ा मैं उसकी लपनी तो खड़सा ग्राउंड कुत्ते ने सामने उसी बूढ़ी कुत्ते ने सामने उसी दो कुल से वो राखी वाले कुत्ते नाल नहीं बूढ़ी कुत्ता बूढ़ी कुत्ते नाल ये साढ़े इलाके ने बहुत बड़ी सपोर्ट सी आजाद कश्मीर भी तो पाकिस्तान पंजाब भी और इसकी देखने वाले आवामी तक 20,000-10,000 मजमा इकट्ठा होना और बड़े बड़े दूर लोग इसने शौक तक नहीं वास्ते ये शौक अमीर ना भी आ गरीब ना गरीब रोजी कमा लेता गरीब पर बगल कोई बच्चा पाल सी उसने बच्चा अच्छा नहीं सी कुछ अमीर की वो पसंद आई गया तो उसने मुँह मंगे रुपये दे सी उन रुपये ना उसने कम हो गया सी शौकीन पैसे वाला उसी वो गिनी जा सी लेकिन गरीबों ने भी तो कम हो ही गया ना उस बेच ही क्या उस अपने रुपये चाहिए कहते उन्होंने रुपये का लोग कारोबार जी उसका मसला हल हो गया सर्कट चला जी इस वास्ते ये अमीर गरीब का शौक आ साझा जहा शौक आ इसने ये नहीं कि अमीरों का ही शौक आ गरीबों का भी शौक आ मैनू सर एक और छोटा जहा सवाल जवाब तो दे छड़े मैं कल एक पूछा कि अक्सर किसी बंद को गरीब आदमी कुत्ता नहीं लड़ा मैं तो बिना लड़ा सकता तो को जी गरीब आदमी क्यों नहीं कुत्ता लड़ा चलना ग्रुप इसे वास्ते तो बने ने ना गरीब आदमी अगर कुत्ता चंगा हो तो अमीर तो अमीर बंदा भी टूर के उसने घर जाना मिलता करना यार मेहरबानी कर साड़ी तरफ कुत्ता पढ़ा क्या बात असा पंजाब जो कई बंद ने घर तकिया के एक कमरे खान साहब बैठे हुए रियाज खान साहब उन्होंने गंद मैं एक कमरे साढ़े वलैतिए सुते हुए साढ़े जने वलैतिए दावा करने से कि कुत्ता साड़ी तरफों लड़ती आबाद बगैने ने कुत्ते निकाले साढ़े इंग्लैंड ने बंदी था आए इस इलाके ने वो सुते हुए कि कुत्ता असा लैके जासा ग्राउंड में दुए पास खान साहब आके कलैश गोपा लैके साढ़े चार बजे सुते हुए तो कुत्ता वो गड्डी पाई तो लै गई खान साहब वो तो बंदा तो गरीब भी सी जिसमें कुत्ता सा हूँ एक पता पूरी इंग्लैंड बैठी हुई दुए पास खान रहा साहब आए कुत्ता लैके बाद बगैने लगा गड्डी पा के लै गई लड़ा उन्हें छोड़िया मतलब है इस गेम च कि जिसने को अच्छा जनवाना जी उसने को हर बंदा जाना वो क्या कह रहे कि वो एक दांदे वाले को 100 दांदे लग जाना कि उसकी उस दांदे की जरूरत पैर ना कि माड़े दांदे ना दांत दौड़ सी तो उसने भी मिलता कर सी ये माड़े ना दांत जोड़ कुत्तिया ने लगे हिसाब आ कि कोई कुत्ता मुखालिफ चंगा आई जाना अगर गरीब को चंगा तो सारे उसने को जाने यार कुत्ता साड़ी तरफ लड़ा ये तो गल नहीं कि गरीब की नहीं कुत्ता लड़े समझ यकीन करो मैं जवाब सारे दसा और तकिया असा कि क्यों नहीं बड़े बड़े गरीबों ने कुत्ते पीने तके बड़ा नाम बनाई गया कई उन्होंने ना इतना बनी गया कि उन्होंने ना ही नहीं बचा तू तो साढ़े को आए हो तो यह असा क्यों बेचा असा बेचने उसी तो अड़ी गए जी उन्हें ना दे तो कोई बता उन्हें को खरीदी नहीं चकिया जबरदस्ती गरीब से नहीं दिते ने कई कुत्ते नहीं दिते उन्होंने दो दफा मैं खुद आपू उस कुत्ते पर मैं जो कुत्ता नहीं सी लड़िया मैच उसते गया मैच लड़िया तो उस बाद गया उन्हें आख्या ना वेख तो
ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਧੱਕੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੇ ਜੇ ਬੰਦੇ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੱਲਮ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਪੂਰੇ ਜੇ ਬੰਦੇ ਹੀ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹ ਕੁੱਤਾ ਉੱਥੇ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਲਾ ਬੂਟੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੰਦਾ ਧੱਕਿਆ ਬੜਾ ਸਾਦਾ ਜਿਹਾ ਕੁੱਤਾ ਅਤੇ ਉਹ ਅਸਲ ਦੋ ਦਫ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਆਇਆ ਨਾ ਦੇਣੇ ਸ਼ੌਕ ਕਰਨੇ ਪੈਣ ਉਹ ਵੀ ਕਰਨੇ ਪੈਣ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪਸੰਦੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੋਡੀ ਸਟਰਕਚਰ ਇੱਕ ਕੱਦ ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁੱਤਾ ਰੰਗ ਪਸੰਦੀਦਾ कुत्ते असं आपू सारे रंगा नहीं रखे कुत्ते नहीं हाइट 32-32 है तो बाडी अच्छी होनी चाहिए कुत्ते को हर कुत्ते ने जोड़ आ मजबूत बाडी ना कुत्ता हो तो उसकी कोई निके बड़ी नहीं गल ताकत उसने ताकत ना उसका जोड़ लोने वास्ते मसला बनी जाना तो जेड़ा 32 कुत्ता होया चलो कई बार उसने बंदा 31 भी आना चलो रिस्क ला लियो कुत्ता लड़ा लियो 33 हो जाए वो आने चलो कोई 18-20 कुत्ते लड़ जाने जरा 34-35 कुत्ते होने ना वो अगर कोई चंगा हो ना चंगे भू घट होने तो अगर कोई चंगा हो तो उसना मुखालफ पार्टी की मसला बन जाना इे जे कुत्ते वास्ते जोड़ लो चाह शाह पियो तो जानवर से दसने ਨਮਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਮੈਚ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਜੀ ਮੈਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਹੀ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਜਨਾਬ ਇਜਾਜ਼ ਸਿੱਧੂ ਹੋਰਾਂ ਨਾਲ ਚਨੀਓੜ ਗਰੁੱਪ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਜੀ ਇਹ 12 ਤਾਰੀਖ ਹੋਈ ਰਹੀ ਆ ਮੈਚ ਚ ਖੈਰ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀ 3 ਤਾਰੀਖ ਜੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਠਵਾਰ ਗਰੁੱਪ ਨਾਲ ਰਾਜਾ ਜਾਣਾ ਅਮਜਦਜ਼ਾਰ ਜਾਣਾ ਗਡਾਰੀ ਵਾਲੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਚ ਆ ਸਾਡਾ 3 ਤਾਰੀਖ ਪਹਿਲੇ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਇਹ ਦੋ ਮੈਚ ਆਪਣੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੰਗੀਆਂ ਸਾਥੀਆਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਮੈਚ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਨ मेरे सज्जनों मित्रों बेलियो जनाब अल्लाह दिता नंबरदार साहब का ब्यूटीफुल शानदार डॉग आने वाला नाल ने जनाब आबाद सियाल साहब ऑफ चिचावतनी तो ब्यूटीफुल डॉग क्या बात है राज तौसीफ साहब तुसी चौधरी तौसीफ साहब जनाब चौधरी मुहम्मद तौसीफ जट क्या बात ब्यूटीफुल शानदार डॉग नमोदार साहब इसका नाम की रखे हुआ मस्ताना मेरे सज्जनों मित्रों बहुत ही प्यारा ये बच्चे वही तो नहीं जो होंगे पहले ये यूरी दे मेरे सज क्या बात है ब्यूटीफुल शानदार डॉग इसे वास्ते मित्र क्या बात है क्या बात है जी माशाल्लाह कद तकरीबन कितना हो गया दोस्त कद कितना है क्या बात है चौधरी तौफीक साहब ही जनाब क्या बात है पाकिस्तान के बहुत बड़े शिकारी ने जनाब दूसरा ले आओ आ जाओ कमला कमला क्या बात है इन्हों के बच्चे ही बना लेंगे ए सर कि है फीमेल मेल है क्या बात
क्या चल रही है क्या बात सज्जनों मित्रों बिलियो जनाब सन ऑफ बालम लाहौरी ब्लड लाइन दे विचों जनाब बालम दे बच्चे क्या ब्यूटीफुल शानदार क्या बात यदि उम्र कितनी होगी बच्चे दी 9 महीने उम्र क्या ते कुत्ती अपनी घर दी सी अच्छा यूरी दी भैन ठीक हो गया मेरे सजनों मित्र यूरी दी भैन ते क्रास कराया सी बालम ओदे विच्चों जनाब ए ब्यूटीफुल बच्चे ने 3 क्या बात क्या कलर है यार ब्यूटीफुल क्या बात भी सर पठा खाओ हाँ कर दो क्या बात मेरे सजनों मित्रों ऐ तो सर बहुत शानदार पठा बन रहे हैं बहुत खूबसूरत बनेगा सेम बालम वर गई हाँ अच्छा सर ब्लड लाइन बड़ी कमाल दी हुई जे हाँ नहीं यार टी रेक्स से गया वो भी टी रेक्स से गया मेरे सजनों मित्रों सन ऑफ बालम आ रहा जे दूसरा ते सेम जड़ा ना बालम वर्गा ही बनया क्या बात ब्यूटीफुल शानदार क्या बात सन ऑफ बालम ब्यूटीफुल मेरे सजनों मित्रों बहुत ही शानदार कलर बहुत ही शानदार पट्ठा क्या बात बड़ा वड्डा हेड बनेगा जनाब ये मेरे सजनों मित्रों बिलियो सन ऑफ बालम क्या बात है लाहौरी दा पोतरा ते बालम दा पुत्र दंबरदार अल्लाह दिता जनाब क्या बात है कमला क्या बात शानदार ब्यूटीफुल इधर मुंह मेरे लिए साइड कर बिल्कुल क्या जनाब दमदार साहब आ रहे हैं जनाब क्या बात ब्यूटीफुल मेरे सज्जनों मित्रों बिलियो नंबरदार अल्लाह दिता साहब का शौक तो शिकार तुहानू किवें दा लग्या कमेंट्स करके अपनी राय का इजहार जरूर करना ये नाल ही असी चाहवांगे इजाजत अपना ते अपने गरीब भरावां दा ख्याल करना नंबरदार साहब
अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।